सारी रात बारिश हुई है, दीवार भी गिर गई है। ये हर तरफ पानी पानी, फसल में पानी भर गया है। आसमान पर बादल गहरे छाए हुए हैं, हवा भी चल रही है। दरिया रावी में पानी ये वो बढ़ रहा है, पानी काफी आ गया है। बड़ा वजनी ट्रक गुजरा है और पुल हिलने लग गया है। अब ये ज्यादा होने की वजह है कि जो बाहर आ रहा है तो ये इसका सारा ही पेट ही इसमें बह सकता है। बाकी पानी जो है ना फसलों तक पहुंच चुका है। पानी कभी भी ज्यादा आ सकता है, बारिशों का भी पानी है। फिर बड़ा रेला गुजरेगा दरिया रावी से। ये कश्ती 1122 की गाड़ी भी और कश्ती भी ये मौजूद है। अल्लाह ना करे कोई भी हादसाती तौर पर कोई ऐसा मसला हो तो ये चीज़ें यहाँ मौजूद हैं। पानी काफ़ी बढ़ गया था, पहले दरिया यहाँ हुआ करता था। ये दरिया का हिस्सा है, इधर से भी और इधर से भी। अब इस साइड से दरिया को बंद कर दिया गया है। वो बंद बांध के इस बंद को दरिया का पानी तोड़कर आगे निकल आया है। इस बंद के ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, दिखाता हूँ मैं आपको। पहले यहाँ से दरिया का पानी गुजरता था, इधर से पानी आता था, इधर को जाता था। तो ये दरमियान में इन्होंने बंद बांध दिया। ये जो सड़क जा रही है इसकी कटाई कर रहा था। ये बिल्कुल पास पहुंच गया, ये देखें आप, बिल्कुल पास तक पहुंच गया था, सड़क के नीचे बहने लग गया था। तो फिर इन्होंने यहाँ से इसको जो है ना ये बंद बांध के रोक दिया और वो ऊपर से इसको घुमा दिया ताकि ये पुल के सीधा पुल के नीचे से गुजर जाए। इस बार जो ये पानी आया है ना अभी थोड़ा कम हो गया है, आगे जाके आपको दिखाता हूँ। इसको बंद को आगे से तोड़ दिया और पानी आगे यहाँ से गुजर गया। वो सामने सड़क है, बिल्कुल सड़क के नीचे चला गया था पानी। सड़क जो है वो टूटने का खदशा था, इसलिए इन्होंने ये बंद बांध दिया। और जब बंद बांध दिया तो अभी जब पानी इतना ज़्यादा आया है ये बंद भी आगे से टूट गया है, लेकिन सड़क जो है वो बच गई है। ये सामने जो रोड चल रहा है ये साहिवाल से फैसलाबाद की तरफ जाता है और ये मेन रोड है जो समुंदरी से होता हुआ गुजर के जाता है। ये सड़क भी काफ़ी चलती है, काफ़ी ट्रैफिक है इस पे, काफ़ी रश होता है आने और जाने वाले। ये सारा पानी दरिया का है। जो इस दफ़ा ये रेला आया है ये उसका पानी निकला है और सामने फसलों तक पहुंच गया है। कहीं कहीं अभी भी खड़ा है। जो खेत थोड़े नीचे हैं, जो ज़्यादा डूंगे हैं, उनमें पानी अभी तक खड़ा है। अभी भी कोई पता नहीं, जिस तरह हालिया बारिशों का मौसम चल रहा है इसमें फिर दोबारा सैलाब या दोबारा रेला पानी का आ सकता है।